अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो यार उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो आज का सीन ये है कि जैसे मैंने अपना फुल जो है ना गला दबाया हुआ है क्योंकि अभी बाहर बहुत ज़्यादा स्नो हो रही है एंड इट्स लाइक रियली रियली कोल्ड। सुबह से स्नो हो रही है और तकरीबन इससे भी ज़्यादा स्नो की लेयर जो है ना बनी हुई है बाहर ज़मीन के ऊपर। सो आई हैव द अपॉइंटमेंट फॉर द हॉस्पिटल, लेकिन अभी टैक्सी भी नहीं मिल सकती है और मैं अपनी बाइक पे भी नहीं जा सकता क्योंकि बहुत ज़्यादा स्नो है, गिरने के चांसेस 400% हैं। सो या आई विल गो बाय वॉक और आपको स्नो भी दिखाएंगे कि बाहर का सीन कैसा है। सो ऑलराइट, लेट्स गो। ये हमारा किचन है, ये आउटसाइड डोर है और ये मैं हूँ। सो लेट्स गो। Are you ready? Wow. Oh my God. Look at this. Can you believe that? अनहैप्पी सा सीन है क्योंकि मैं सुबह से जब वेट कर रहा था स्नो का, मेरे कैमरे की बैटरी जो है ना चार्ज नहीं थी। सो आई वाज वेटिंग कि इसको चार्ज कर लूँ फिर मैं निकलता हूँ क्योंकि फ़ोन ज़्यादा ठंडा हो जाता है और हाथ से टच करना पड़ता है वीडियो स्टार्ट करने के लिए। लेकिन कैमरे से तो बंदा ग्लव से भी बंदा स्टार्ट कर सकता है। लेकिन अभी स्नो कम हो गई हुई है, ये अंदाज़ा लगा सकते हैं आप गाड़ियों से। चेक करें ज़रा। अच्छा, स्नो के दौरान सबसे मज़े की चीज़ ये होती है कि इतनी ज़्यादा ठंड नहीं होती। अगर जो है ना हवा शवा ना चल रही हो ज़्यादा तेज़ तो इतनी ज़्यादा ठंड नहीं होती, बंदा आराम से बाहर जो है ना खेल सकता है, जो भी करना वो कर सकता है, इंजॉय कर सकता है। लेकिन लास्ट टाइम, अगर लास्ट टाइम का ब्लॉग आपने देखा हो तो लास्ट टाइम बहुत ज़्यादा तूफान था और साथ स्नो थी एंड इट वाज रियली हार्ड टू मेक वीडियोस आउटसाइड और प्ले आउटसाइड। अभी कुछ सीन बेहतर है, मैंने मास्क भी नहीं पहना हुआ तो फिर भी इतनी ठंड नहीं लग रही। वापसी पे मुझे एक और काम करना है, अपना पार्सल उठाना है। इधर ख्वादी के बॉक्सेस हैं। सो या में आराम से सुकून से सो रहे हैं। प्रॉपर हीटिंग ऑन है सारे एरिए की। यहाँ पे हर शहर में हीटिंग सिस्टम है। घर जो है ना फुल गरम होते हैं अंदर से, सारी बिल्डिंग्स। आप आराम से जाना कच्छा पहन के, टी शर्ट पहन के घर में रह सकते हैं और बाहर निकलते वक्त फिर आपको ज़रा पैक होना पड़ता है। बंदा बाइक कैसे चला सकता है, मैं आपको अपनी बाइक दिखा देता हूँ। ये मेरी बाइक है, ये वाली। एंड ये चार्जिंग पे लगी है बट राइट नाउ आई कैन नॉट यूज़ इट। सो मैं सिर्फ बाय फुट आई विल गो टू द हॉस्पिटल। वाह, कैन आई बिलीव दिस। Oh my God, can you see? It's all white around me. 问他等一会儿。
मैं वापसी पे आके ना यहाँ पे कैमरा लगा के आई विल मेक अ स्नोमैन ओवर हियर। अंदाज़ा लगाएं कितनी कितनी यहाँ पे जो है ना स्नो है। इससे पहले मैंने बहुत दफ़ा स्नो देखी है इधर ही चाइना में, घुमा फिरा भी हूँ, बहुत मज़ा भी किया है, बट ये सबसे पहली स्नो है कि बहुत ही ज़्यादा प्रॉपर थिक किस्म के स्नो फ्लेक्स थे, काफ़ी बड़े बड़े। लेकिन उस टाइम पे मैं बेड में था, सो मैंने कैमरे को चार्जिंग पे लगा दिया एंड आई वाज लाइक ओके जस्ट वेट फॉर द कैमरा टू बी चार्ज्ड एंड देन आई कैन गो आउट। तो अभी लेकिन बाहर आया हूँ तो अब सारे स्नो फ्लेक्स जो है ना, ये एज़ यू कैन सी बहुत पतले पतले हैं, छोटे छोटे, बट यू कैन सी ओवर हियर दिस विल बी द प्लेस वेयर आई विल पुट माई कैमरा एंड देन आई विल। अभी का सीन ये है कि मैं हॉस्पिटल के बाहर पहुँच आया हूँ। अपनी जो BMW है वो मैंने इधर पार्क कर दी है, तो और कैमरा मैंने इधर जेब में डाल दिया है। नाउ आई विल बी गोइंग इनसाइड, तो सी यू फ्रॉम द इनसाइड। और यहाँ पे एक और बात बताता चलूँ, मेरी अपॉइंटमेंट थी मॉर्निंग की, और जब मैं मॉर्निंग में उठा हूँ ना, इतनी ज़्यादा स्नो, हैवी किस्म की स्नो थी। मैंने कहा ना भाई ना, ये सीन तो बैड है। तो आई होप मैं अभी डॉक्टर को देख सकूँगा, नहीं तो फिर ऐसे ही वापस जाना पड़ेगा। अच्छा, यहाँ का सीन ये है कि यहाँ पे अगर आपकी अपॉइंटमेंट बुक है तो आप डायरेक्ट मशीन पे जाके जो है ना अपनी स्लिप ले सकते हैं, लेकिन हमारे लिए ये वाला सीन होता है, कार्ड रसीदें, पैसे पे करें। अच्छा जी, ये मेरी डिटेल्स हैं। मेरा नंबर आई थिंक 48 है और अभी इस वक्त नंबर चल रहा है 36, 37, 38 और ये इतने सारे लोग इधर वेट कर रहे हैं और एक ही डॉक्टर बैठा है इस टाइम। इधर दूसरा भी होता है लेकिन वो आज नहीं आया। लेकिन कितना पुरसकून माहौल है, कोई किसी किस्म की जो है ना अफरा तफरी नहीं है। लो भाई, सीन ये है कि तो 1.5 घंटा लगा के काफ़ी ज़्यादा लोग थे, बारी बहुत ज़्यादा लेट है, तो नाउ आई एम गोइंग बैक। तो वही जगह पे जिस जगह पे आते हुए मैंने आपको दिखाई थी, ओवर देयर आई विल मेक अ स्नोमैन। फिर घर जाऊँगा, खाना खाऊँगा एंड या दैट्स ऑल फॉर टुडेज़ व्लॉग। सो चलते हैं और मिल के स्नोमैन बनाते हैं टुगेदर।